तो सभी दर्शकों का आर्स हेल्थ केयर यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे खांसी एवं सांस फूलने की बीमारियों के संबंध में कारण एवं इलाज। इससे पहले के वीडियो में हमने खांसी संबंधित बातें बताई थी जो अधिकतर गले से संबंधित थी, एवं दूसरे वीडियो में हमने सांस की दिक्कत को लेके एक वीडियो रिलीज़ किया था जो लंग्स से संबंधित था, और इसको लेके हमने आपको कैसे चीज़ों को समझें और उसका कैसे निदान करें इसके बारे में भी विस्तृत जानकारी दी थी। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि खांसी और सांस फूलना एक साथ व्यक्तियों को होता है। यदि किसी को खांसी है केवल, तो गले से संबंधित बीमारी के होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को खांसी के साथ साथ सांस भी फूल रही है या सांस में भी दिक्कत है, तो लंग्स के डैमेज होने की, लंग्स से संबंधित बीमारियों के होने की संभावना ज़्यादा होती है। तो ये हमने अभी तक ये समझा कि यदि खांसी है तो गले से संबंधित हो सकती है, और यदि खांसी के साथ सांस भी फूल रही है तो उसकी संभावना ज़्यादा है कि फेफड़े की बीमारियां हो सकती हैं। दूसरा पॉइंट ये है कि यदि व्यक्ति को खांसी या सांस फूल रही है और पुरानी कोई बीमारी नहीं है। पुरानी बीमारी मतलब क्या? पुरानी बीमारी वो जिसके लिए वो लगातार दवाइयाँ खा रहा है, जैसे ब्रोंकाइटिस, COPD, अस्थमा, ये लंग की बीमारियां हैं। इसी तरीके से ब्लड प्रेशर या हार्ट की बीमारियों में भी आदमी लगातार दवाइयाँ खाता है। तीसरी जो बहुत इम्पॉर्टेंट है वो है शुगर की बीमारी, ये जिसे डायबिटीज़ कहते हैं, और कुछ किडनी की बीमारियों में भी खांसी और सांस की दिक्कत देखने में आती है। तो हमने अभी तक समझा कि पुरानी बीमारियां क्या हैं और उससे संबंधित चीज़ें भी कैसे आपके सामने बदलाव की तरीके से आती हैं। अब हम अपने बेसिक प्रश्न पे जाते हैं कि खांसी और सांस फूलने में दिक्कत या सांस लेने में दिक्कत। यदि किसी व्यक्ति को खांसी और सांस लेने में दिक्कत है और कोई बीमारी पुरानी नहीं है, इसका मतलब या मौसम में बदलाव, या पोल्यूशन, या पुअर हाइजीन, पूरा हाइजीन मतलब सफाई से ना रहना, या एलर्जी हो सकता है जिसकी संभावना बहुत ज़्यादा है। तो यदि किसी व्यक्ति को पुरानी बीमारी नहीं है और बार बार खांसी और सांस फूल रही है, इसका मतलब कि हमको किस पे ज़्यादा ध्यान देना है? पोल्यूशन पे ज़्यादा ध्यान देना है, एलर्जी पे ज़्यादा ध्यान देना है, हैंड हाइजीन, ओरल हाइजीन एवं नेजल हाइजीन पे ज़्यादा ध्यान देना है, जिसके बारे में हमने डिटेल में पुराने वीडियो में आपको बता रखा है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को पुरानी बीमारियां हैं, मतलब लगातार किसी बीमारी को लेकर वो दवाइयां खा रहा है और उसको ये सिम्टम्स जैसे सांस फूलना और खांसी आना बार बार हो रहा है, लगातार हो रहा है, जो चिंता का विषय है, तो उसको डॉक्टर को तुरंत दिखाएं और अपना बॉडी चेकअप कराएं, जिससे कि वो बीमारी ज़्यादा न बढ़े और समय रहते ही वो ठीक हो जाए। इस प्रक्रिया में आपको डॉक्टर के पास जाने की सलाह हम जरूर देंगे। साथ ही साथ मास्क लगाने, ओरल हैंड हाइजीन एवं इन्फेक्शन को बचाने की भी सलाह देंगे। तो मित्रों, खांसी और सांस फूलना एक आम प्रक्रिया नहीं है, ये हम लोग समझ चुके हैं। पुरानी बीमारियों के साथ ये ज़्यादा
प्रिविलेज में आती है या ज़्यादा देखी गई है, ये भी एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। तीसरा, जल्दी से जल्दी इलाज से आप बीमारियों की कॉम्प्लिकेशन से बच सकते हैं। तो मित्रों, आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें निश्चित रूप से बताइए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाएं। आपके सुझाव हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट हैं। यदि किसी को इसके बाद भी कोई शंका या समाधान में कमी लगती है तो वो पर्सनली भी मुलाकात कर सकता है या हमें कॉल कर सकता है। तो मैं डॉक्टर ज्ञानेंद्र गुप्ता, रिद्धि सिद्धि क्लिनिक बरेली से सभी को पुनः अभिनंदन कहता हूँ, और उनके स्वास्थ्य के लिए या उनके स्वास्थ्य के लिए अच्छी सोच के साथ उनको धन्यवाद देता हूँ। धन्यवाद।